खाना लंच खाना भी है, अंडा चिकन खाना भी है। जब तक थोड़े पे पड़ी ना 5 दिन पूरे वो लोग। सड़क पे चलने वाला लोग पैराशूट पहन के चलते। क्यों? उसके पीछे का नहीं सुना क्या? नहीं, दूधसागर घाट। घाट पता है ना, दूधसागर। और मैं ढलान की ओर जा रहा था, तीन हाथी जैसा लश्कर लेकर सरन के ढलान की ओर। एक बार गिरेगा ना लोग। 10 दिन बाद में होता है। 3 दिन बाद पहुंचेगा। दही बड़ा हो रायता। तू भी कैमरा खरीदते हो वहाँ? गुम्फा पहुंच गला। वाह, ये नजारा आसमान को देखो। चाचा संभाल के। बाप रे। देख राहुल देख, पूरा दही बड़ा। दही बड़ा, बाप। दही बड़ा आलूदम आलूचॉप।